हेलो दोस्तों, आज हमारे पास LX570 आया है। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। कस्टमर का कंप्लेंट है। अभी देखते हैं कि कैसे स्टार्ट नहीं हो रहा है, चेक करते हैं। मेरे को तो स्टार्टर का मसला लग रहा है, लेकिन फिर भी देखते हैं, इलेक्ट्रिक चेक करते हैं। कभी कभी बैटरी का मेन वायर लूज हो जाता है, उसको भी डायग्नोस करते हैं। क्रैंक तो वोल्टेज ड्रॉप नहीं हो रहा है, मेन वायर भी सही है। वोल्टेज ड्रॉप टेस्ट किया, वो भी सही है। सल्फ का अंदर पांगा है, इसको सल्फ को खोल के दिखाते हैं कि कैसा खोलते हैं, और इसका इंजन ग्राउंड चेक करने के बाद अगर वो भी सही है तो इस सल्फ को बाहर निकाल के कौन से तरीके से सल्फ बाहर निकलता है इसका, और कैसे इसको रिपेयर करते हैं, ये पूरा इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करते हैं। क्रैंक शेयर करने वाले हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे पैसेंजर साइड में एग्जॉस्ट सीटी के साथ इसका स्टार्टर लोकेशन है। थोड़ा सा मुश्किल है, इसके 2 बोल्ट है, इसको मैंने रिमूव किया। अभी इसको निकालने का तरीका है, कैसे इसको निकालते हैं। और कैसे इसको चेक करके रिपेयर करेंगे। तो ये रहा स्टार्टर निकल गया। यहाँ पाइप है, थोड़ा एहतियात से। तो ये रहा स्टार्टर। इसका मेरे को ये सोलेनॉइड स्विच में प्रॉब्लम लगता है, लेकिन टेस्ट करना ज़रूरी है। हर चीज़ का टेस्ट करना ज़रूरी है। तो सोलेनॉइड स्विच में प्रॉब्लम है, डायरेक्ट चल रहा है सल्फ, स्टार्टर सही है, बस इसका जो सोलेनॉइड स्विच है जो रिले का काम करता है उसमें मसला है। ये हमारे पास एक दूसरा स्टार्टर है, ये भी टोयोटा लेक्सिस टोयोटा, सब सेम है। ये फाउंडेशन में फ़र्क है, लेकिन इसका जो स्विच है ये बिल्कुल सेम है, बिल्कुल साफ दाना है। इसका स्विच खोल के उसमें फिक्स करेंगे, क्यों इसका नंबर सब कुछ बिल्कुल सेम है। तो कैसा खोलते हैं स्विच, कौन से तरीके से खोलते हैं, वो आगे इस वीडियो में देखिए। नंबर के 2 नट है।
ये इसका लॉक का जगह है। ये लॉक को अपनी जगह में बैठाने का है। पिछले वीडियो में मैंने सिर्फ स्टार्टर का लोकेशन बताया था, लेकिन इस वीडियो में उसका जो स्टार्टर था वो बिल्कुल अंदर से टूट गया था, उसका बेंडेक्स टूटे हुए थे। लेकिन इसके बेंडेक्स बिल्कुल सही है, इसका सिर्फ ये स्विच में प्रॉब्लम है। हर टाइम एक ही मसला नहीं होता है। जब कोई घूमने का आवाज़ ना आए अंदर से तो ये सोलोनाइट का प्रॉब्लम होता है अक्सर। और अगर कोई ऐसा आवाज़ आए घूमने का तो वो इसका प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये लॉक इसमें बिठाने का है, बिल्कुल इसका अंदर लॉक करके बिठाने का है। तो यह अभी सालों बन चुका है। अब इसको टेस्ट करेंगे, बाद में इसको बैंडेज के ऊपर थोड़ा सा ऑयल या ग्रीस लगा देंगे। तो दोस्तों सल्व कंप्लीट हो चुका है। अभी टेस्टिंग बेहतरीन काम कर रहा है। ये रिपेयर हो चुका है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीस लगा के गाड़ी का अंदर फिक्स करना है। वीडियो देखने का शुक्रिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।